हेलो दोस्तों, मैं अकील अख्तर एक नई वीडियो लेकर आपकी खिदमत में एक बार फिर से हाजिर हूं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल में कई सारी रिंगटोन्स कैसे सेट कर सकते हैं। दोस्तों, आमतौर पर होता है कि हमारे मोबाइल में एक ही रिंगटोन सेट होती है और जब भी कोई कॉल आती है तो हर बार वही एक पुरानी रिंगटोन बजती है जो हम सेट किए रहते हैं। लेकिन दोस्तों, अब आप अपने मोबाइल में कई सारी रिंगटोन सेट कर सकते हैं और जब भी कोई कॉल आएगी तो हर बार एक नई रिंगटोन आपको सुनाई देगी। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं। आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो का आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल अकील को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे रेड कलर से सब्सक्राइब लिखा हुआ नज़र आ रहा है, आप इसी पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि भविष्य में जब भी इस तरह की कोई वीडियो अपलोड हो तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप हमारी वीडियो को देख सकें। दोस्तों, सबसे पहले आप अपना गूगल प्ले स्टोर ओपन कर लीजिए और यहाँ पे टाइप कर दीजिए रैंड ट्यून। दोस्तों, ये एप्लीकेशन आ जाएगी। बिना समय गवाए आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिए। 4.1 की इसकी रेटिंग है जो कि बहुत ही अच्छी मानी जाती है। फ्रेंड्स, अगर ये एप्लीकेशन आपको गूगल प्ले स्टोर में नहीं मिलती है तो कोई बात नहीं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक दे रखा है, आप वहाँ से क्लिक करके डायरेक्टली इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों, अब मैं इसे ओपन करके दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, इस तरह से ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। अब आपको यहाँ पे अभी कुछ नहीं करना है। आपको 3 ऑप्शन नज़र आ रहे हैं, पहला है कॉल्स का, दूसरा है एसएमएस का, तीसरा है अलार्म्स का। तो फ्रेंड्स, अभी हमें यहाँ पे कुछ नहीं करना है, हमें यहाँ से बाहर हो जाना है, एग्जिट हो जाना है यहाँ से। और अब हमें जाना है अपने मेमोरी कार्ड में या फाइल मैनेजर में या SD कार्ड में। तो हम अपने फाइल मैनेजर में या मेमोरी कार्ड में चले जाते हैं। उसके बाद दोस्तों, हमें यहाँ पे एक फ़ोल्डर क्रिएट कर लेना है। तो मैं एक फ़ोल्डर यहाँ पे नया बना लेता हूँ। तो मैं नूरी के नाम से फ़ोल्डर क्रिएट कर लेता हूं। अब उसके बाद दोस्तों, हमारी जो पसंदीदा रिंगटोन्स है वो सारी हमें यहाँ पे कॉपी करके इसी फोल्डर में लानी है, इसी फोल्डर में कॉपी कर देनी है। तो अब मैं चलता हूं अपने मेमोरी कार्ड में, जो भी हमारी मन पसंदीदा रिंगटोन्स हैं वो हमें कॉपी करनी है। तो मैं कॉपी कर लेता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैं 3 रिंगटोन्स कॉपी करता हूँ और अपने उसी फोल्डर में कॉपी करता हूँ और उसी फोल्डर में पेस्ट करता हूँ जो हमने अभी क्रिएट किया है। तो अब आप देख सकते हैं कि ये सब कॉपी हो रही हैं और ये कॉपी हो चुकी हैं। अब दोस्तों, हमें अपनी उसी एप्लीकेशन में जाना है जो हमने अभी अभी गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल की है। तो ये वो एप्लीकेशन है और हमने ये ओपन कर ली है। अब दोस्तों, आपको यहाँ पे ऊपर दूसरा जो ऑप्शन नज़र आ रहा है, जो एक प्ले का आइकन है या कह लीजिए म्यूजिक का आइकन है, आप इसी पे क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों, आप सबसे नीचे राइट साइड में प्लस का ऑप्शन नज़र आ रहा है, आपको इसी पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे एक एड लिस्ट यानी लिस्ट का नाम यहाँ पे आपको क्रिएट कर लेना है। तो मैं लिस्ट का नाम भी यहाँ पे नूरी ही क्रिएट कर देता हूँ। आप कुछ भी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद आपको फिर से इसी प्लस के आइकन पे या प्लस के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद 3 ऑप्शन आपको नज़र आएंगे। आपको पहले ऑप्शन यानी कि ऐड फोल्डर्स पे क्लिक करना है। तो आप ऐड फोल्डर्स पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों, आपको अपना वही फोल्डर सेलेक्ट करना है जिसमें आपने अपनी मन पसंदीदा रिंगटोन्स कॉपी करके पेस्ट की थी। तो ये नूरी फोल्डर आपको नज़र आ रहा है, आप देख सकते हैं। उसके बाद नीचे सिलेक्ट डायरेक्टरी लिखा हुआ नज़र आ रहा है, आपको इसी पे क्लिक करना है और ये हमारी चारों रिंगटोन्स यहाँ पे आ चुकी हैं। अब दोस्तों, आपको थोड़ा बैक होना है। अब आपको ये 2 तीर के निशान जो बन रहे हैं, आपको इन्हीं पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों, आपको कॉल के ऑप्शन को जो ऑफ है इसे ऑन करना है। आप देख सकते हैं ये ऑन हो चुका है। अब आपको नो प्लेलिस्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपना फोल्डर सिलेक्ट कर लेना है जो नूरी के नाम से आपको नज़र आ रहा है। उसके बाद अगर आपको एसएमएस में भी यही करना है कि हर बार जब भी कोई नया एसएमएस आए तो हर बार एक नई रिंगटोन बजे, तो आप इस पे भी वो फोल्डर सिलेक्ट कर लीजिए। अगर आप अलार्म्स में भी ये चाहते हैं कि आपको हर दिन एक नया अलार्म सुनाई दे, जब भी अलार्म बजे आपको हर दिन एक नई रिंगटोन सुनाई दे, तो अब आप यहाँ पे इसको ऑन कीजिए और यहाँ पे भी वही फोल्डर सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद फ्रेंड्स, आपको कुछ नहीं करना है। अब आपकी ये सेटिंग हो चुकी है। अब आपको
देखो जब भी कोई नई कॉल आएगी या नया SMS आएगा या हर दिन जब भी अलार्म बजेगा तो हर बार एक नई रिंगटोन बजेगी और आपको बोरिंग महसूस नहीं होगी। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। दोस्तों अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल अकील को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मैं आप लोगों के लिए और भी अच्छी नई वीडियोज़ बना सकूँ, अपलोड कर सकूँ और आप लोगों को सिखा सकूँ। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब हमारी मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।